अरे मेरे वक्त क्या है स्वर्ग, क्या है नर्क, क्या है पाप पुण्य, सत्य सिंधु। एक कहानी सुनाए सर। सबर और ध्यान दोनों से सुनिएगा। इस बार सिर्फ मजा ही नहीं, ताज्जुब भी होगा। अच्छे और बुरे में चुनना तो बड़ा आसान होता है सर, लेकिन ई कहानी में तो दोनों बुरे हैं।